हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक न्यू फ़ोन लिया हूँ जो कि आप सबको दिखा रहे हैं। बहुत ही औसम लुक है फ़ोन का। मॉडल नंबर है Oppo A5 2020। बहुत ही अच्छा फ़ोन मुझे लगा। और ये रहा फ़ोन, बहुत ही खतरनाक लुक है, वो तो आप देख ही सकते हैं। और वाइट ही मुझे अच्छा लगा क्योंकि मैं दुकान पे गया तो देखा एक ब्लैक भी था, तो मैं परचेस किया वाइट ही कलर का। बहुत ही मस्त। तो आप सबसे निवेदन है कि मेरा यूट्यूब चैनल है एक राजा कुमार ऑफिशियल, वो आप देख सकते हैं, ये फर्स्ट में ही है। तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो बात कर रहे थे फ़ोन के बारे में। फ़ोन तो बहुत ही मुझे अच्छा लगा, हम सोचे एक वीडियो बना देते हैं। देखिए इस कवर का लुक, बहुत ही मस्त फ़ोन मुझे लगा। आप प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके कैसा लगा आपको। थैंक यू।